आप देख रहे हैं स्टार बिहार न्यूज़ और मैं हूं रंजीत मिश्रा। आज हम मौजूद हैं सीतामढ़ी ज़िले के रीगा रेलवे स्टेशन पर और इस रीगा रेलवे स्टेशन पर व्यवस्था के नाम पर 0 सन्नाटा है। कोई व्यवस्था नहीं है। आप देख सकते हैं प्लेटफॉर्म और रेलवे ट्रैक बराबर है। यहाँ यात्रियों को भारी परेशानी होती है। कह सकते हैं यात्री जो आते हैं उनको ट्रेन से उतरने में भी परेशानी होती है और चढ़ने में भी परेशानी होती है। यहाँ के लोग हैं, ये लोग पहुँचे हैं ट्रेन पकड़ने। कहाँ के लिए ट्रेन पकड़ने पहुँचे हैं? चैनपुर के लिए। कहाँ से आई हैं? सीतामढ़ी से। सीतामढ़ी से। मतलब यहाँ से ट्रेन पकड़ती हैं तो मतलब व्यवस्था के नाम पर पश्चिम दिशा में ट्रेन नहीं है, 1-2 ट्रेन है, एक्सप्रेस ट्रेनों का ठहराव नहीं है, तो परेशानी होती होगी। हाँ, बहुत परेशानी है। क्या नाम है? जितेंद्र प्रसाद। जितेंद्र प्रसाद। मतलब यहाँ तो व्यवस्था के नाम पर कुछ नहीं है। कुछ भी नहीं है। कैसे आप लोग आवागमन करते हैं? ऐसा ही आते हैं, ऐसा ही है, ट्रेन पकड़ते हैं, चले जाते हैं। मतलब कह सकते हैं इस रेलवे स्टेशन पर कोई व्यवस्था है नहीं और हजारों यात्री प्रतिदिन इस रेलवे स्टेशन से एक स्थान से दूसरे स्थान को ट्रेन से जाते हैं। कहाँ घर है आप लोगों का? मुजफ्फरपुर जिला। मुजफ्फरपुर जिला। ट्रेन पकड़ने आए हैं जी। कहाँ, किस ट्रेन को पकड़ना है आप? ये ट्रेन का नाम नहीं जानते हैं, जैसे कि जाना है यहाँ कहाँ? ये क्या रक्सौल। अब तो मतलब 2-3 बजे के आसपास ट्रेन है जी। सुबह में जो लोग आते हैं यहाँ ट्रेन पकड़ने, रक्सौल के लिए जाना होता है तो उनको 2 बजे से पहले कोई ट्रेन नहीं है पश्चिम दिशा के लिए। यहाँ के युवा हैं। क्या नाम है आपका? मेरा नाम सुबोध कुमार आम आदमी हो गया। आपके मीडिया के, आपके चैनल के माध्यम से मैं जितने भी सुनने वाले लोग हैं सभी को मैं प्रणाम करता हूं। और हम आम आदमी पार्टी के मेंबर हैं। अच्छा, आप नेता भी हैं? जी सर। अच्छा। नेता नहीं है, पार्टी। हम लोग जो है राजनीति करने नहीं आए हैं, हम लोग जो है आंदोलन करने आए हैं। और साथ ही साथ एक बात और कहना चाहूँगा कि यहाँ यूथ को हम जगाने आए हैं। हम लोग जो है राजनीति करना होता है तो बड़े बड़े पार्टी का जो है सिंबल पकड़ते और जो है उनका जो है झोला झंडा ढोते। यहाँ पर इस रेलवे स्टेशन पर कोई व्यवस्था नहीं है। पश्चिम दिशा में जाना होता है तो 1:30-2 बजे से पहले ट्रेन नहीं है, एक्सप्रेस ट्रेनों का ठहराव नहीं है, रेलवे ट्रैक और प्लेटफॉर्म दोनों बराबर है। यात्रियों को भारी परेशानी होती है। क्या इसके लिए आप लोग आंदोलन करेंगे? एकदम जरूर करेंगे। और साथ ही साथ एक बात और बोलेंगे सर कि डबल इंजन की जो सरकार है, इस सरकार में जनता और युवा त्राहिमाम मचा हुआ है। और एक चीज़ गौर से समझने की ज़रूरत है कि इस सरकार की मंशा जो है लोगों को धीरे धीरे समझ में आ रही है। और रेल जो है और ख़तरा में है। रेल बेचा जा रहा है। और देखिए आप यहाँ दिखाइए आप लोग जो है कि किस प्रकार से जो है रेल का काम किया जा रहा है। और इधर यहाँ पर ये जो प्लेटफॉर्म बन रहा है इसको तो ऊंचा करके बनाना चाहिए। जी एकदम बिल्कुल सही बात है कि एक ही खर्च को जो है बार बार दोबारा किया जाएगा, तिबारा किया जाएगा। और यहाँ इधर से यहाँ जो है ये रीगा स्टेशन है, ये जंक्शन होना चाहिए। यहाँ जो है ये सीतामढ़ी एक्सप्रेस ट्रेनों का ठहराव होना चाहिए ताकि जो है रीगा के लोग रीगा रेलवे स्टेशन पर शिवहर जिला से भी आके लोग ट्रेन पकड़ते हैं। एकदम बिल्कुल सही बात है सर। और यहाँ जो है चीनी मिल का एक फैक्ट्री है, वो अभी बंद पड़ा हुआ है, वो भी चालू होगा तुरंत। मगर यहाँ देखिए कि इस रूट से एक भी एक्सप्रेस ट्रेन जो है दिल्ली के लिए रवाना नहीं होती है। और यहाँ सीतामढ़ी जिला में महसौल आरओ भी है, जिसका जो है कार्य 10 साल पहले से शुरू किया गया था, मगर लोकसभा घर में लटका हुआ है। जी। रीगा में भी रेलवे ओवरब्रिज बनना चाहिए। एकदम बिल्कुल। यहाँ भी भारी जाम लगता है। जी। सर आप देखिए कि यहाँ जो है ये रीगा जो है, यहाँ से तीनों तरफ से जो है नेपाल जो है बॉर्डर स्थित इलाका है। और यहाँ जो है हर जगह से यात्री आते हैं। यात्रीगण से पूछिएगा, यहाँ जो है बहुत ज़्यादा कठिनाई का सामना करना पड़ता है। ओवरब्रिज नहीं होने के कारण जो है यहाँ घंटों जो है यात्री को जो है जाम में फंसना। जी एकदम। क्या कहना चाहेंगे? आपका क्या नाम है? परशुराम यादव। क्या? परशुराम यादव। ये इस रेलवे स्टेशन पर व्यवस्था कुछ नहीं है। प्लेटफॉर्म जो है एक खर्चा दोबारा खर्चा में बनाया जाएगा। कह सकते हैं अभी जो खर्च हो रहा है इसी को ऊंचा करके बनाया जाता तो दोबारा खर्चा नहीं होता। ये सब घूसखोरी हो रहा है इस सरकार में। एक ही काम को बार बार करके रुपया निचोड़ लेगा। एक्सप्रेस ट्रेनों का ठहराव यहाँ नहीं है। क्या कहना चाहिए? बिल्कुल नहीं है, हर हाल में होना चाहिए। बगल में हमारे बरगनिया है, रीगा चीनी मिल है, यहाँ से 2 जिला का लोग लगभग यहाँ चढ़ने के लिए आते हैं। नेक्स्ट पे
ट्रेन का ठहराव है, ना उचित पानी का व्यवस्था है, ना चेयर का व्यवस्था है। कोई व्यवस्था कह सकते हैं, कोई व्यवस्था है ही नहीं। एक भी व्यवस्था नहीं है वैसा। रात में जो यात्री यहाँ पहुँचते हैं, रात में जब उनको ट्रेन पकड़ना होता है, चारों तरफ से कह सकते हैं दिक्कत होता है, छीन छोड़ की समस्या हो सकती है। क्या कहना चाहेंगे? पूरी चीज़ जो है ना, लाइट की व्यवस्था, ना पानी की समस्या, हर समस्या, प्रशासनिक व्यवस्था अच्छी है यहाँ पे। तो समस्या ही यहाँ पे सरकार ध्यान दे, पूरी व्यवस्था करे, बैठने उठने रहने रात में ठहरने का। एक छोटा सा मात्र प्लेटफॉर्म है जो कि एक होल्ड की तरह है, जो कि यहाँ जंक्शन होना चाहिए सीतामढ़ी की तरह, वो व्यवस्था यहाँ नहीं है। सीतामढ़ी अगर मॉडल स्टेशन है तो इसको राज्य स्तरीय स्टेशन भी बना देना चाहिए, ताकि कह सकते हैं कि हजारों यात्री यहाँ से ट्रेन पकड़ते हैं, तो व्यवस्था तो होना चाहिए। बिल्कुल होना चाहिए। रीगा के बाद एक राज्य नहीं होगा सर तो हम लोग जो है आंदोलन करने के लिए तैयार है। अच्छा, आम आदमी पार्टी वाले आंदोलन करेंगे बिहार में? एकदम बिल्कुल करेंगे। हम लोग सर राजनीति करने नहीं आए हैं। बिहार की गलियों से एक आवाज आया है, उठो नौजवानों इनकलाब आया है। हम लोग जो है प्रत्येक युवा को घर घर जा करके जो है लोगों को जगाएंगे, और युवाओं के साथ जो है देख रहे हैं कि शराबबंदी क्या किस स्तर पर गिरा हुआ है और शराबबंदी क्या है। अच्छा, शराबबंदी पर हम बाद में चर्चा करेंगे, पहले रेल पर ही चर्चा। जी, रेल पे ही सर, रेल का देखिए रहे हैं कि रेल का स्थिति क्या है। डबल इंजन का सरकार है, और देख रहे हैं कि साथ ही साथ जो है आप सीतामढ़ी से रक्सौल जो नरकटियागंज होते हुए पहले दिल्ली के लिए ट्रेन चलती थी, आज जो है वो बंद है। एक्सप्रेस ट्रेन का ठहराव एकदम हर हाल में यहाँ होना चाहिए। और ये हम लोग जो है आम आदमी पार्टी के युवा भाई सब है ये लोग, और इनसे भी ये सारे लोग आम आदमी पार्टी के से हैं। आप भी आम आदमी पार्टी? जी, हम भी आम आदमी पार्टी से हैं सर। मतलब जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं कि जो रेलवे प्लेटफॉर्म का निर्माण कार्य चल रहा है, अगर इस कार्य को सही तरीके से मॉडल बनाकर किया जाता तो इसमें पैसे बचते सरकार की। आप इसी काम को एक बार फिर से करेंगे, फिर दोबारा से करेंगे इसको ऊंचा करने के लिए। यात्रियों को काफ़ी कठिनाई होती है सर। जब हम लोग देखते हैं, हम लोग यहाँ के लोकल हैं, हम लोग देखते हैं कि जब कितने लोगों का पैर हाथ टूट जाता है जब ट्रेन से उतरता है और चढ़ता है। यहाँ पे जो है खतरा बहुत होता है। कभी कभी हम लोग भी आते हैं ट्रेन से तो चढ़ने उतरने में काफ़ी दिक्कत होती है, खास करके महिलाओं के साथ जो है। कोई डिलीवरी पेशेंट अगर इस पे उतरेगी तो आप देखिए कैसे उतर पाएगी यहाँ से। तो सरकार को इस पे सोचना चाहिए। अगर काम हो रहा है तो उस काम को अच्छे से करना चाहिए। एक ही बार में खर्चा करके प्लेटफॉर्म ऐसा बनाना चाहिए ताकि जो है महिलाएं, गर्भवती महिलाएं हो चाहे पुरुष हो, उनको ट्रेन से उतरने और चढ़ने में सुविधा होती। इस प्लेटफॉर्म पर जो लोग ट्रेन से उतरते हैं उनको भारी परेशानी होती है, मतलब कह सकते हैं हाथ पैर टूटने का भी संभावना। जी एकदम सर, एकदम बिल्कुल बात है। कितना बार ऐसा घटना हो चुका है, हाथ पैर टूटने की घटना बराबर यहाँ कितना बार हो चुका है। यहाँ पे बराबर होता रहता है सर। हम लोग दिन दहाड़े देखते हैं, और यहाँ पे लाइटिंग का भी व्यवस्था नहीं है सर। लाइटिंग होना चाहिए। अब जैसे कि जो इंजीनियर इसको बना रहे हैं उनको क्या समझ में आना चाहिए कि प्लेटफॉर्म ऊंचा रहना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। बैठने का कोई व्यवस्था? बैठने का एकदम बिल्कुल सर, एकदम बैठने का यहाँ कोई व्यवस्था नहीं है। आप कैमरामैन से बोलिए। एक ओवर ब्रिज, फुट ओवर ब्रिज बन रहा है जिसका निर्माण कार्य चल रहा है, लेकिन अगर फुट ओवर ब्रिज बन रहा है तो अच्छी बात है, लेकिन ये प्लेटफॉर्म जो है, प्लेटफॉर्म का निर्माण जो होना चाहिए वो सही लेवल पर होना चाहिए, ऊंचा करके होना चाहिए ताकि यात्रियों को परेशानी ना हो। पेयजल सुविधा के नाम पर नदारद है, पेयजल सुविधा के नाम पर न यहाँ नल है, कहीं भी टोटी नहीं लगा हुआ है, और यात्रियों को रात में भारी परेशानी होती है। किसी एक्सप्रेस ट्रेन का ठहराव यहाँ नहीं है, जिसके चलते यहाँ के लोगों को भारी परेशानी होती है। पश्चिम दिशा में जाने के लिए 2 बजे से पहले ट्रेन नहीं है, पूरब दिशा में जाने के लिए रात में ट्रेन नहीं है, तो कह सकते हैं कि व्यवस्था के नाम पर 0 सन्नाटा है। रेलवे को सोचना चाहिए कि इस रेलवे स्टेशन पर व्यवस्था मुहैया कराई जाए ताकि यात्रियों को परेशानी ना हो। हजारों यात्री इस रेलवे स्टेशन से प्रतिदिन सफ़र करते हैं, लेकिन उनको भारी परेशानी होती है। तो चलिए इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। और कुछ कहना है आपको? जी, कहना यही है सर कि प्लेटफॉर्म तो हर हाल में ऊंचा होना चाहिए, काहे कि गाड़ी रुकने के बाद जो है प्लेटफॉर्म जो है समतुल्य होना चाहिए। हर प्लेटफॉर्म पे जिस हिसाब से है उसी हिसाब से होना चाहिए, और इससे ज़्यादा अभी जो है
नहीं कुछ तो चलिए इस वीडियो पर आपकी क्या राय है, अपनी राय जरूर दीजिएगा। इस वीडियो को यूट्यूब के माध्यम से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो शेयर जरूर कीजिएगा। इस रीगा रेलवे स्टेशन का हम सच्चाई दिखा रहे हैं कि एक खर्च में काम को पूरा किया जा सकता था, प्लेटफॉर्म को सुदृढ़ किया जा सकता था, परंतु अभी कार्य चल रहा है, अभी से भी इस कार्य को प्लेटफॉर्म को ऊंचा करके करवाना चाहिए। तो चलिए देखते रहिए स्टार बिहार न्यूज़। बहुत बहुत धन्यवाद।